हाय एवरीवन, वेरी गुड मॉर्निंग. हेलो एंड वेलकम टू गोकी प्ले. गोकी प्ले में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है. मैं हूं आपका गोकी कोच तुफैल और ये है मेरी क्लास जिसका नाम है गेट फिट विद तुफैल. सो टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट स्मोकिंग. स्मोकिंग करने से क्या इफेक्ट होते हैं बॉडी बिल्डिंग में, मसल बिल्डिंग में, इसके बारे में आज बात करने वाले हैं हम लोग आज. So today being a no smoking day, we have chosen this topic about smoking and muscle building, कि कैसे आपका performance, कैसे आपकी muscle building सारी चीजें restrict होती है because of smoking. So stay tuned, we are starting in next few minutes. Right now we are waiting for more people to join the class, and once we have good number of people with us, we will end the intro and start with the class. So people who have joined in already can comment and let me know that you are able to see and hear me. आप लोग देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो, comment करो, confirm करो, acknowledge करो. Azhar bhai, hello, good morning. Karan, hello, very good morning. Sir, please show me practically how to tighten your core. Okay, I will show in my next workout class. मैं आपको दिखा दूंगा कि कैसे करते हैं. So waiting for more comments, waiting for more people. We're starting in next few minutes. Pradeep Parvati ji, hello, very good morning. Thank you so much. So I hope you had a great sleep last night. And how was your holy celebration? कैसा था आप लोगों का कल का होली सेलिब्रेशन? श्री भवन, हेलो, गुड मॉर्निंग. आई एम श्योर कि बहुत से लोगों ने होली नहीं खेला है, बट जिन्होंने खेला है आप लोगों का सेलिब्रेशन कैसा था? Finished shoulders today, Ariva, good. How was it? Was it intense? Was it heavy? अगले दो मिनट में स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग. स्मोकिंग, विल इट लिमिट योर बॉडी बिल्डिंग? व्हाट डू यू गाइस थिंक? इंटेंस वर्कआउट्स फॉर शोल्डर्स, अमेजिंग. शोल्डर्स, अ गुड शोल्डर्स बेसिकली गिव्स यू अ वेरी ब्यूटिफुल लुक. Because you may have good chest, good arms, but वो shoulder का अगर toning proper नहीं होता है तो it doesn't look very attractive. And in case if you have a little like not so good arms or not so good chest, but अगर shoulders आपके अच्छे हैं तो still it looks very attractive. So shoulders are the attractive point of the body. Yes, it will limit bodybuilding. How? Any particular reasons, Ripavan? अपने inputs बताइए आप. आसिफ हुसैन जी, वालेकुम अस्सलाम, good morning, how are you? Let us wait for one more minute and then we can start. Smoking, will it affect your bodybuilding? So how many of you guys smoke? It is absolutely okay if you don't want to share, but if you are open to share, you can comment and let me know कि आप smoking करते हो और कितनी cigarettes smoke करते हो दिन में, वो भी बताइएगा. Today in Gokki store, your modern t-shirt is very... Yeah. Good to know कि आप check रखते हो कि आज के दिन में क्या क्या आने वाला है flash sale में. Very good, very good.
So, chalo, let us end the intro and start with the class so that next time when you watch the class again, you don't have to wait much. You can quickly skip the intro part and start with the actual content of the class. But uske pehle thoda camera setup kar dete hain properly. Okay. परफेक्ट. सो इंट्रो हो गया एंड वंस अगेन वेलकम टू गोकी प्ले. मैं हूं आपका गोकी कोच तुफैल और ये है मेरी क्लास जिसका नाम है गेट फिट विद तुफैल. सो टुडे वी टॉकिंग अबाउट स्मोकिंग, विल इट इफेक्ट योर बॉडी बिल्डिंग. आज इंटरनेशनल नो स्मोकिंग डे है इसलिए ये टॉपिक रखा गया है जिसमें कि हम डिस्कशन करेंगे कि स्मोकिंग के क्या इफेक्ट होते हैं मसल बिल्डिंग बॉडी बिल्डिंग में और कैसे वो आपका परफॉर्मेंस भी इम्पैक्ट कर सकता है और कितने सिगरेट्स पीना सेफ है और कितने सिगरेट्स पीना अनसेफ है इन अ डे. सो स्मोकिंग की हम जब बात करते हैं तो लेट अस फर्स्ट अंडरस्टैंड इट इज नॉट नेसेसरीली कि आप सिर्फ सिगरेट स्मोकिंग करते हो. देर आर अदर फॉर्म्स ऑफ स्मोकिंग एज वेल जिससे कि हमको पता होना चाहिए कि ये भी स्मोकिंग के अंडर भी आता है. सो द बेसिक फंडा इज कि एनीथिंग अपार्ट फ्रॉम फ्रेश एयर एनीथिंग अपार्ट फ्रॉम फ्रेश ऑक्सीजन एंटरिंग योर बॉडी इज नॉट गुड फॉर योर हेल्थ. चाहे वो कोई भी हो. मेनी पीपल डिफेंड कि अरे हुक्का इज गुड हुक्का इज नॉट बैड एंड ऑल दैट बट लेट अस अंडरस्टैंड प्योर ऑक्सीजन प्योर फ्रेश एयर के अलावा कुछ भी आपकी बॉडी में जा रहा है तो कंसिडर इट एज अनहेल्दी या फिर नॉट हेल्दी. ठीक है. सो वट आर द टाइप्स ऑफ स्मोकिंग. सबसे कॉमन स्मोकिंग जो होती है सिगरेट स्मोकिंग होती है जिसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे. बट जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन okay, so we are back live. Can anyone please confirm if you're able to see me and hear me? क्या वीडियो ठीक से चल रहा है ऑडियो ठीक से चल रहा है क्या आप कन्फर्मेशन दे सकते हो एक आपके कॉमेंट के थ्रू. Guys, please confirm. देख पा रहे हो सुन पा रहे हो प्लीज कंफर्म करो. आई कैन सी मेनी कॉमेंट्स. श्री पवन प्रदीप अजय भाई थैंक यू फॉर द कन्फर्मेशन. या सो वी वर डिस्कसिंग अबाउट द टाइप्स ऑफ स्मोकिंग राइट. सो वेरी कॉमन फॉर्म ऑफ स्मोकिंग इज सिगरेट स्मोकिंग. तो हम लोग आज सिगरेट स्मोकिंग के बारे में ही ज्यादा बात करेंगे. बट लेट अस अंडरस्टैंड कि एनी थिंग विच यू इनहेल विच यू टेक इन साइड योर बॉडी इज नॉट गुड फॉर योर हेल्थ अपार्ट फ्रॉम द फ्रेश एयर. ये जो व्हीकल से धुआं निकलता है ओके गाड़ियों से वो भी आपके लिए हेल्दी नहीं है. ओके एवरी वन नोज दैट बिकॉज बहुत सारा एयर पोल्यूशन हो रहा है उस वजह से एंड बहुत सारी तो ऑब्वियसली अगर वो बॉडी के अंदर एंटर करती है तो इट इज एब्सोल्युटली नॉट गुड फॉर द हेल्थ. सॉरी पवन थैंक यू फॉर द कन्फर्मेशन. सो Smoking reduces your workout performance, smoking lowers testosterone levels, smoking makes your insulin resistance. Fantastic, that's very good info, Shri Pavan, and that's absolutely correct. Everyone knows that cigarette smoking is injurious to health, but people are challenged. Yes, that's the thing, ki cigarette ke packet mein khud batao, likha hua hota hai ki it is dangerous for the health, it can cause cancer. Everyone knows that, but the question is why do people smoke? Jab pata hai ki isse हेल्थ खराब होगी इससे बीमारियां आ सकती है इससे तबीयत खराब हो सकती है इससे डेथ भी हो सकती है फेटल भी हो सकता है ये इन सम केसेस अगर प्रोलॉन्ग्ड बहुत ज्यादा स्मोकिंग हो रही है और बहुत काफी कंसिस्टेंटली हो रही है तो इट कुड बी फेटल एज वेल. ठीक है. लिवर आपके जो लंग्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं आपके ऑर्गन डैमेज हो सकते हैं बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं. पीपल आर अवेयर. ऐसे नहीं कि नहीं पता है उनको कि सिगरेट के बॉक्स पे झूठ लिखा होता है कि नहीं इट इज नॉट बैड फॉर योर हेल्थ इट इज गुड फॉर योर हेल्थ या कुछ प्रमोशंस होते हैं या कैंपेन्स होते हैं कि पीओ पीओ आप लोग ऐसा कुछ नहीं होता. इनफैक्ट जहां पे भी आप बात करोगे जहां पे भी हेल्थ रिलेटेड या फिर
हॉस्पिटल्स में एवरीवेयर वेन एवर यू सी आपको यही बात बोलने मिलेगी एंड इट इज वेरी कॉमन थिंग एंड एवरीवन नोज दैट कि सिगरेट स्मोकिंग इज बैड फॉर योर हेल्थ एंड इट कैन ऑल्सो कॉज डेथ एंड मेनी मेनी डिजीजेस मेनी मेनी वीकनेस मेनी मेनी डिफिकल्टीज देन वाई डू पीपल स्मोक क्यों स्मोक करते हैं फिर लोग ओके क्या लोगों को खुद की जान से प्यार नहीं होता है ऐसा नहीं एवरीवन लव्स ए बॉडी एवरीवन लव्स ए लाइफ बट व्हाट इज द रीजन पीपल स्टिल स्मोक ओके ये सब होने के ये सब जानने के बावजूद भी लोग स्मोक क्यों करते हैं ठीक है सो नंबर वन रीजन व्हाई डू पीपल स्मोक इज आउट ऑफ हैबिट आदत लग गई है एनीथिंग विच बिकम्स अ हैबिट देन उसको छोड़ना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है और बहुत ज्यादा प्रॉब्लमैटिक भी हो सकता है बिकॉज फिर आपको वो जो विड्रॉवल सिम्टम्स होते हैं वो तो फिर और ज्यादा खतरनाक होते हैं अगर आपको किसी पर्टिकुलर चीज की हैबिट लग गई है ठीक है और आप उसको सडनली छोड़ देते हो तो आपको विड्रॉवल सिम्टम्स के इफेक्ट यानी कि बहुत आपको बहुत ज्यादा एक्सट्रीम क्रेविंग बहुत ज्यादा चिड़चिड़ापन बहुत ज्यादा रेज एग्रेसिवनेस ये सारी चीजें भी हो सकती है डिप्रेशन भी हो सकता है बिकॉज आपकी वो हैबिट हो गई है तो आउट ऑफ हैबिट सबसे पहली चीज आउट ऑफ हैबिट होती है बिकॉज नो वन स्टार्टेड स्मोकिंग कि मेरे को हेल्थ बनाना है ये सोच के कोई किसी ने या फिर हेल्थ बिगाड़ना है ये सोच के भी किसी ने स्टार्ट नहीं किया पीपल स्टार्टेड स्मोकिंग ईदर टू लुक कूल और बिकॉज ऑफ बैड सराउंडिंग पीपल अराउंड देम उनके फ्रेंड्स या कोई फैमिली मेम्बर्स जिनको वो स्मोक करते रहते थे स्मोक करते देखते थे उनमें से शायद उनको किसी ने इनकरेज किया किसी फ्रेंड ने बोला अरे कुछ नहीं होता ट्राई करे एक दो पफ ले एक दो ले ले कुछ नहीं होता है बोल के उन्होंने ट्राई किया और उनके साथ रह रहे के एक दो ट्राई कर करके फिर पूरी सिगरेट पीने लगे फिर ज्यादा पीने लगे तो ये रेगुलर कर करके कर करके कर करके अब वो एक हैबिट बन गई है इधर दैट और कि सिगरेट पीते हुए काफी कूल लगते हैं काफी ये लगते हैं काफी ड्यूड लगते हैं ये सोच के किसी ने किया होगा ठीक है सो देयर कुड बी अदर रीजंस बट ये दो रीजंस जो है ये बहुत ज्यादा कॉमन है सबसे कॉमन रीजन तो ये होता है कि संगत का असर आपके संगत में आपके एनवायरमेंट में आपके सराउंडिंग में लोग पी रहे हैं उन्होंने आपको एनकरेज किया तो आपने स्टार्ट किया है और सेकेंड ये कि टू लुक कूल ओके ऑब्वियसली अ मैच्योर्ड पर्सन विल नॉट डू दैट ओके अ मिडिल एज पर्सन या फिर एक अच्छा जो समझदार आदमी नहीं करेगा मोस्टली ये होता है कि थोड़े से जो टीन एजर्स में आ जाता है या जो कॉलेज स्टूडेंट आ जाते हैं तो वो थोड़ा सा ऑब्वियसली वो एज ही वैसी रहती है कि यू वांट टू लुक वेरी स्टाइलिश यू वांट टू लुक वेरी गुड यू वांट टू लुक एट योर बेस्ट है ना तो उसमें थोड़ा कूल लगने के लिए या फिर किसी को इम्प्रेस करने के लिए या कुछ करने के लिए एटसेट्रा एटसेट्रा तो वो स्टार्ट की जाती है बट इट एंड अप एज अ हैबिट वो आगे चल के हैबिट बन जाती है आदत बन जाती है जिस वजह से फिर आगे रेगुलर सिगरेट कंजम्पशन सिगरेट स्मोकिंग होने लगती है ठीक है तो इस वजह से ये था नंबर वन रीजन और नंबर टू रीजन कि एक आपकी सॉरी नंबर वन रीजन था हैबिट हैबिट की वजह से लोग स्मोकिंग करते हैं कि आदत हो गई अब छोड़नी रही है अब तो पीना ही पड़ेगा जिस दिन नहीं पीता उस दिन बहुत मुझे अजीब सा लगता है अनकंफर्टेबल लगता है और मुझे इनकन्वीनियंस होती है डिस्कम्फर्ट लगता है इस वजह से पीना ही पड़ता है मुझे छोड़ना है मुझे पता है कि मुझे नहीं पीना है बट क्या करूं नहीं होता है मुझसे आई एम ट्राइंग बट स्टिल आई एम नॉट एबल टू डू दैट तो आउट ऑफ हैबिट और हैबिट बनती किससे बुरी संगत से या फिर जो हमने रीजन से भी डिस्कस किया उसकी वजह से हैबिट बन जाती है रेगुलर कोई चीज आप करते हो तो हैबिट आपकी बन जाती है वी सम आर गिविंग रीजन दैट रिड्यूसर मोटर स्ट्रेस रिड्यूसर बट आई डोंट यस आई वॉज कमिंग टू दैट पॉइंट सेकेंड पॉइंट हमारा यही है कि पीपल फील कि इससे स्ट्रेस बस्टर होता है बहुत ज्यादा स्ट्रेस्ड है कोई फैमिली स्ट्रेस्ड है या रिलेशनशिप स्ट्रेस्ड है या ऑफिस का प्रेशर ज्यादा है वर्क प्रेशर ज्यादा है तो ऑफिस पे छोटा सा ब्रेक लेके जाके सिगरेट पी कर आते हैं एंड दे फील अ लिटिल बेटर या फिर कुछ ज्यादा स्ट्रेस लग रहा है या फिर ऐसे ही कोई फाइनेंशियल स्ट्रेस है या व्हाटएवर स्ट्रेस यू हैव आप सिगरेट पीते हो तो यू फील अ लिटिल बेटर सो इट इज कम्प्लीटली अ मिथ ठीक है ये एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट है एंड आई विल एक्सप्लेन यू कि व्हाई इट हैपेंस एक चीज होती है कि नेचुरल और एक चीज होती है कि फोर्सफुल नेचुरल आप कोई चीज करो यानी कि एक दो बच्चे फॉर एग्जांपल देयर आर टू स्टूडेंट्स एक को पढ़ाई करना नेचुरली पसंद है उसको बहुत अच्छा लगता है पढ़ना उसको बहुत अच्छा लगता है सीखना उसको बहुत अच्छा लगता है स्कूल में जाके टाइम स्पेंड करना और लर्निंग लेना एजुकेशन लेना बहुत पसंद है और दूसरा बच्चा स्कूल जाने के लिए बहुत नाटक करता है नहीं मुझे स्कूल नहीं जाना है मुझे पढ़ाई में बहुत इंटरेस्ट नहीं है बिल्कुल भी नहीं बट स्टिल उसके पेरेंट्स उसको जबरदस्ती भेजते हैं बिकॉज एवरी वन नोज एजुकेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगर आप खुद से बच्चा नहीं जा रहा है तो उसको मार के भगाओ लेकिन एजुकेशन दो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज आगे चल के फ्यूचर में उनकी लाइफ में उनको वो चीज बहुत काम आने वाली है इसलिए से पेरेंट्स कभी कभी फोर्स भी करते हैं कि नहीं यू हैव टू स्टडी इट इज बेटर फॉर योर फ्यूचर इट इज बेटर फॉर योर
आगे की प्रोफेशनल लाइफ में इट इज़ वेरी गुड, यू विल नॉट गेट अ गुड ऑक्यूपेशन एट्सेट्रा, तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है. तो एक होता है कि बच्चे को खुद से इंटरेस्ट है, नेचुरली वो उनको इनबिल्ट है, उसको बहुत पसंद है, वो समझता है उस चीज़ को. और दूसरी चीज़, दूसरी तरफ दूसरा बच्चा है जिसको पसंद नहीं है, उसको फोर्सफुली करवाया जा रहा है. ठीक है, वैसे ही देर इज समथिंग, एक हमारी बॉडी में जो मैकेनिज्म होते हैं ओके, वो फोर्सफुल होते हैं कुछ और कुछ होते हैं नेचुरल. जैसे कि स्लीप, कुछ कुछ लोगों को, मेनी ऑफ द पीपल इनफैक्ट, नॉट कुछ कुछ लोगों को, मेजोरिटी ऑफ द पीपल गेट गुड स्लीप. रात में दिन भर काम करके आते हैं, टाइम स्पेंड करते हैं, वट एवर दे डू थ्रू आउट द डे, डे टू डे टास्क करने के बाद जब वो वापस घर पर आ जाते हैं, दे उनकी स्लीप हाइजीन होती है, डिनर हो गया, थोड़ा टाइम स्पेंड किया फैमिली के साथ, फिर बेड पे गए, सो गए, अच्छी नींद आई, वेरी गुड, परफेक्ट, दिस इज नेचुरल, दिस इज हाउ इट इज सपोज टू बी. ऑन द अदर हैंड देर आर सम पीपल हु आर स्ट्रेस्ड या हु हैव इंसोम्निया और हु हैव एनी काइंड ऑफ लाइक डिसकम्फर्ट स्लीपिंग, उनको नींद नहीं लगती, नींद जल्दी लगती नहीं, और नींद लगती भी है तो बीच बीच में उड़ जाती है, मतलब वो उड़ जाते हैं बीच बीच में आधी रात में. तो वो लोग क्या करते हैं, स्लीपिंग पिल्स लेते हैं. स्लीपिंग पिल लेने से आपका स्ट्रेस नहीं कम होता, स्लीपिंग पिल लेने से आपको स्लीप भी अच्छी नहीं आती है, बिकॉज इट इज नॉट नेचुरल. वॉट अ स्लीपिंग पिल डस इज कि वो आपके सिस्टम को फोर्सफुली शट डाउन करती है. आपका जो नेचुरल मेलाटोनिन प्रोडक्शन होता है, विच इज योर स्लीप हार्मोन, वो नेचुरल प्रोड्यूस नहीं हो रहा है. आपका जो स्लीपिंग पिल आप खा रहे हो, वो फोर्सफुली आपके सिस्टम को शट डाउन कर रही है, जिस वजह से आप अनकॉन्शियस हो जा रहे हो और सो रहे हो. ठीक है, दिस इज वॉट हैपन्स, दिस इज वॉट द डिफरेंस इज बिटवीन नेचुरल एंड फोर्सफुलनेस. जैसे कि आपका लैपटॉप है या आपका कंप्यूटर है, ठीक है, कंप्यूटर आपने लगाया हुआ है, पीसी आपका, तो आपको पीसी यूज करना है, पीसी यूज कर लिया आपने, अब आप उसको बंद करना चाहते हो, यू वॉन्ट टू गो अवे, सो देयर इज अ प्रोसेस. ठीक है, आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करते हो, शट डाउन बटन पे जाते हो, शट डाउन क्लिक करते हो, फिर वो घूमता है थोड़ा और वो शट डाउन होता है. दिस इज द रेगुलर वे ऑफ स्विचिंग ऑफ योर पीसी एंड वेरी सेफ वे ऑफ स्विचिंग ऑफ योर पीसी. दूसरा तरीका फोर्सफुल स्टॉप. इसमें क्या होगा कि पीसी आपका, कंप्यूटर आपका चल रहा है, आपने स्टार्ट में जाके शट डाउन वगैरह कुछ नहीं किया, डायरेक्ट जाके मेन स्विच बंद कर दिया. आपको क्या लगता है कौन सा तरीका हेल्दी है एंड कौन से तरीके से आपका कंप्यूटर सेफ रहेगा? ऑब्वियसली जब आप प्रोसेस फॉलो कर रहे हो, स्टार्ट बटन पे जाके शट डाउन करके रुक रहे हो उसको ऑफ होने के लिए, मॉनिटर ऑफ हो रहा है, आपका सीपीयू ऑफ हो रहा है, फिर जाके आप उसको बटन को बंद कर रहे हो टू कट ऑफ द पावर सप्लाई. ठीक है, दिस इज द रेगुलर प्रोसेस. बट आपका लैपटॉप कंप्यूटर चल रहा है, प्रॉपर फंक्शंस चालू है, गाने चालू है या व्हाटएवर यू आर वॉचिंग, आप डायरेक्ट जाके मेन स्विच बंद कर दोगे तो वो बहुत ज्यादा डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई आपने कट ऑफ कर दिया, तो कंप्यूटर बंद तो हो जाएगा, बट दैट वॉज नॉट अ नेचुरल वे ऑफ टर्निंग ऑफ योर कंप्यूटर. ठीक है, उससे आपकी हार्ड डिस्क खराब हो सकती है, अगर हार्ड डिस्क नहीं तो मदरबोर्ड खराब हो सकती है, आपका रैम खराब हो सकता है, आपका सीपीयू खराब हो सकता है, मॉनिटर का डिस्प्ले खराब हो सकता है, बहुत सारी चीजें हो सकती है. इट इज वेरी डेंजरस फॉर द पीसी, इट इज नॉट सेफ. ऐसे ही स्लीपिंग पिल्स आप लेते हो, इट इज नॉट अ नेचुरल वे ऑफ स्लीपिंग. इसी तरह से स्मोकिंग करने के बाद सम पीपल हु फील बेटर, फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज साइकोलॉजिकल. ठीक है, सेकेंडली इट इज नॉट अ नेचुरल वे ऑफ फीलिंग बेटर. आपको वो एडिक्शन हो रहा है, ओके, आप एडिक्टेड हो रहे हो उस चीज से. आपको बेटर फील करने के लिए अब आपको हर बार सिगरेट की जरूरत पड़ेगी, जस्ट लाइक अ प्री वर्कआउट. जिस दिन आप रोज प्री वर्कआउट लेते हो, रोज लेते हो, हर बार लेते हो, किसी दिन प्री वर्कआउट नहीं लिया तो वर्कआउट में मन भी नहीं लगता और वो पंप भी आपको फील नहीं मिलता है. वाई? बिकॉज यू आर एडिक्टेड टू दैट प्री वर्कआउट. प्री वर्कआउट आप ले रहे हो तो ही अच्छा पंप आपको मिल रहा है, इसलिए प्री वर्कआउट भी बहुत ऑफन नहीं लेना है, दैट्स कंप्लीटली डिफरेंट थिंग, बट एक एग्जाम्पल के तौर पर आई गिव यू. इसी तरह से जब आपको थोड़ा सा भी स्ट्रेस लगता है आप सीधा भागते हो सिगरेट पीने, थोड़ा सा भी स्ट्रेस लगता है सीधा भागते हो सिगरेट पीने. वाई? आपका नेचुरली जो फील गुड हार्मोन्स है वो नहीं एलिवेट हो पा रहे हैं. इट इज जस्ट आर्टिफिशियली आप उसको सिगरेट स्मोकिंग से ट्राइंग टू फील बेटर, विच इज कम्प्लीटली अ मिथ. इट इज नॉट एट ऑल प्रमोटिंग योर फील गुड हार्मोन्स, इट इज नॉट एट ऑल एलिवेटिंग योर हैप्पी हार्मोन्स. इट इज जस्ट द निकोटीन एंड वो ब्रेन को एक किक जो दे रहा है आपको, उससे आपको थोड़ा सा फील बेटर हो रहा है, विच इज नॉट अ नेचुरल वे ऑफ डूइंग दैट. ठीक है, तो सेकेंड रीजन ये है कि इसलिए लोग स्मोकिंग करते हैं. आसिफ जी थम्स अप. शीना जी हाय, वेरी गुड मॉर्निंग. आप मुझे होली रेडी आज, ओके, इज इट? सो बिलेटेड होली खेलने वाला हूं मैं आज.
अजीत सलाल सर कैंपेन द ड्रग फ्री इंडिया एंड डीमोटिवेट दिस टाइप ऑफ एब्सोल्युटली विच इज एब्सोल्युटली एसेंशियल हर एक फिटनेस प्रोफेशनल को हर एक डॉक्टर को इस चीज का इनिशिएटिव वो लेते ही है प्रमोट करते ही है बट विच इज गुड एंड अगर वेरी इफ यू आर रीचिंग आउट टू मास मीडिया तो वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव हो सकता है. सी आप किसी को ऐसे बोलोगे ना ये चीज छोड़ दे तो वो इट इज अनलाइकली कि वो उस चीज को छोड़ दोगे बट अगर आप उनको एक्सप्लेन करोगे कि व्हाट हैपेंस एंड क्या होता है क्यों होता है किस किस लिए आपको बोला जा रहा है कि वाई शुड स्टॉप. आप किसी बच्चे को बोलोगे कि वहां मत जाओ तो वो और जाएगा वहां पे राइट तो चेक करने के लिए कि है क्या वहां पे क्यों मना कर रहे हैं मुझे. वही आप उसको बताओगे कि ये क्यों नहीं जाना है वहां पे क्या है वहां पे जाने से क्या हो सकता है क्यों मना किया जा रहा है आपको इट इज बेटर फॉर यू तो इट इज लाइकली कि हाँ वो आपकी बात सुने. ठीक है तो सिर्फ बोल देना कि सिगरेट मत पियो मत पियो तो वो आपको इग्नोर करेंगे बट एज यू सेड कि फिटनेस प्रोफेशनल्स एंड डॉक्टर्स आर टेकिंग इनिशिएटिव विच इज वेरी वेरी गुड. सो एक्सप्लेनेशन एंड गिविंग रैशनल अबाउट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ताकि हमारे जो लोग सिगरेट पीते हैं वो उस चीज़ को सीरियसली ले और अपनी हेल्थ का ख्याल रखे. इट इज़ नॉट ओनली यू सी ये चीज़ बहुत ज़्यादा हमको समझना है कि कोई भी सिगरेट पी रहा है या कोई भी ड्रिंकिंग कर रहा है या कोई भी अनहेल्दी हैबिट्स में है कोई भी हेल्थ का ख्याल नहीं रख रहा है ड्रग्स ले रहा है वॉट एवर पर्सन इज डूइंग इट इज़ नॉट ओनली यू वो सिर्फ आप नहीं आपकी जिंदगी सिर्फ आपकी नहीं है. येस यू हैव ऑल द राइट्स टू लिव योर लाइफ बट यू शुड अंडरस्टैंड कि देर आर पीपल डिपेंडेंट ऑन यू. डिपेंडेंट का मतलब ये नहीं कि सिर्फ फाइनेंशियली कि आप कमाते हो तो ही वो जिंदा है ऐसा नहीं. पीपल डिपेंडेंट अपॉन यू मीन्स इमोशनली ठीक है मॉरली पीपल आर डिपेंडेंट अपॉन इफ यू हैव योर वाइफ इफ यू हैव योर हस्बैंड इफ यू हैव योर किड्स इफ यू हैव योर पेरेंट्स इफ यू हैव योर फैमिली दोज पीपल उनको कैसा लगेगा अगर आपको कुछ गॉड फॉरबिड कुछ हो जाता है आपकी तबीयत खराब हो जाती है कोई डिजीज हो जाती है या डेथ ही हो जाती है तो आप तो बोलोगे मेरी लाइफ थी मेरे को हुआ एक्चुअल लाइफ बट आप झेल रहे हो बट आपके साथ साथ आपके फैमिली मेम्बर्स भी उस चीज़ को झेल रहे हैं ना. आपको अगर गॉड फॉरबिड कुछ हो गया आप हॉस्पिटल में तो हॉस्पिटल में आना जाना उतना सब अपना काम धंधा छोड़ के आपके पीछे दौड़ रहे सब इतना परेशान हो रहे द पेन एंड सफरिंग सिर्फ आपको नहीं हो रही दे आर ऑल्सो सफरिंग फ्रॉम द पेन. आपको डायरेक्ट हो रही है पेन सफरिंग आप उन लोगों को इनडायरेक्ट हो रही है पेन एंड सफरिंग. ठीक है आपको हो रही है बिकॉज आपने गलती की उनको हो रही है बिकॉज उन्होंने कोई गलती नहीं की आपकी वजह से उनको भी सफर करना. सो लेट अस अंडरस्टैंड गाइज लेट अस बी मोर मैच्योर कि आपकी हेल्थ सिर्फ आपकी नहीं है आपकी लाइफ सिर्फ आपकी नहीं है. देर आर पीपल हु आर डिपेंडेंट ऑन यू एंड देर आर पीपल हु लव यू सो मच हु वांट यू हु वांट्स टू सी यू हेल्दी. तो आपके खुद के लिए अगर इतना नहीं सोच रहे हो तो एटलीस्ट अपनी फैमिली के बारे में अपने लव्ड वंस के बारे में सोचिए ताकि आप ये सारी चीज़ें मत करिएगा विच इज़ नॉट एट ऑल गुड फॉर यू हेल्थ. इट इज नॉट ओनली रिलेटेड टू स्मोकिंग और ड्रिंकिंग और ड्रग्स बट नॉट एक्सरसाइजिंग इज ऑल्सो वेरी अनहेल्दी फॉर यू. आप अगर एक्सरसाइज नहीं करते हो अभी तो ठीक है बॉडी झेल पा रही है कुछ फ्यू ईयर्स डाउन द लाइन अगर आपको कुछ हो जाता है हेल्थ आपकी खराब हो जाती है तो अगेन यू आर सफरिंग बट ऑल्सो योर फैमिली इज सफरिंग फॉर द मिस्टेक दे हैव नॉट कमिटेड राइट. तो ये सोचिएगा एक्सरसाइजिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कटिंग ऑफ बैड हैबिट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ईटिंग हेल्दी स्लीपिंग वेल स्ट्रेस मैनेज सब जरूरी है. हमारी लाइफ बहुत ज्यादा प्रेशियस है ठीक है इसकी ये इसकी इसको तो बोलते हैं ना अनमोल है ये चीज़ इसको आप किसी चीज़ से मेजर नहीं कर सकते पैसों से या किसी भी चीज़ से यू कैन नॉट मेजर इट इट इज़ इमेजरेबल अनमोल है ये इसका बहुत ख्याल रखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये हमारे लिए और हमारी फैमिली के लिए भी ठीक है. सो अभी और ज़्यादा आगे ना बढ़ते हुए लेट इस कम बैक टू द टॉपिक राइट. इतना समझ में आ रहा है तो थम्सअप दे दो एक्नॉलेज दे दो एक बार नाउ विल टॉक अबाउट ये बॉडी बिल्डिंग में कैसे इफेक्ट होते हैं और क्या नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं इसके. वट इज लैक्टो लैक्टो मतलब लैक्टोज आप बोल रहे हो. सो हार्ट्स प्रेस करते रहिए गाइस 2700 हार्ट्स हुए हैं. सो गाइस गिव मी एन एक्नॉलेजमेंट गिव मी अ थम्स अप समझ रहा है अगर आपको कोई डाउट है क्वेश्चन है तो वो भी पूछो.
ओके, तो आप लोग एक्नॉलेजमेंट करते रहो और सवाल पूछते रहो, तब तक हम आगे बढ़ेंगे अभी कि कैसे बॉडी बिल्डिंग और कैसे आपकी हेल्थ पे इफेक्ट पड़ता है। तो स्मोकिंग, फर्स्ट ऑफ ऑल एज आई सेड कि एनीथिंग अपार्ट फ्रॉम ऑक्सीजन और फ्रेश एयर विच यू इनहेल, इट इज़ नॉट गुड फॉर योर हेल्थ, बिकॉज वो आपके विंड पाइप में जाके आपके लंग्स पे रीच आउट होती है और उसमें बहुत ज़्यादा टॉक्सिन्स होता है। ओके, सिगरेट में या फिर कोई भी आप जो स्मोकिंग करते हो उसमें बहुत ज़्यादा टॉक्सिन्स होता है और वो टॉक्सिन्स सीधा के सीधा आपके लंग्स में जा रहा है, जिससे कि आपका लंग्स बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो जाता है। देखो, पहली चीज़ तो ये है कि दिन भर में हम हमारा लंग्स पूरी तरह से यूटिलाइज नहीं करते। वी डू शैलो ब्रीदिंग थ्रू, अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं आपसे शैलो ब्रीदिंग कर रहा हूँ, आप भी सुन रहे हो तो हो सकता है देयर आर वेरी हाई चांसेस कि आप शैलो ब्रीदिंग करें, कोई बहुत ज़्यादा डीप ब्रीदिंग नहीं कर रहा। इतनी गहरी सांस ले लेके मैं आपसे बात नहीं कर रहा हूँ, आप लोग भी आई होप कि मतलब आई अज्यूम कि आप लोग इतनी गहरी सांस ले लेके नहीं सुन रहे, डीप ब्रीदिंग नहीं हो रही। तो 100% कैपेसिटी ऑफ द लंग्स इज नॉट गेटिंग यूटिलाइज, यू यूज ओनली 30-40% ऑफ द लंग्स थ्रू आउट द डे। इसीलिए क्या होता है कि ब्रेन, हमारी जो लंग सेल्स होती है थोड़ी सी वीक हो जाती है, बिकॉज यू आर नॉट एट ऑल यूजिंग द कैपेसिटी, 100% कैपेसिटी यूज ही नहीं हो रही है, तो उसका पोटेंशियल पूरा यूज ही नहीं हो पा रहा है। ठीक है, अगर आप मेडिटेशन कर रहे हो, डीप ब्रीदिंग कर रहे हो 5-10 मिनट्स, विच इज वेरी गुड, विच इज रिक्वायर्ड टू यूटिलाइज द लंग कैपेसिटी टू कीप योर लंग्स हेल्दी, वो कर रहे हो तो वेरी गुड, बट फिर भी थ्रू आउट द डे नहीं हो पा रहा। एक तो पहले से ही लंग कैपेसिटी पूरी यूज नहीं हो रही है, थोड़ा वीकनेस आ रही है लंग सेल्स को, ऊपर से आप टॉक्सिन्स डाल रहे हो उसमें, सोने पर सुहागा कर रहे हो उस पर, अब उसकी तो हेल्थ और डेफिनेटली खराब होगी ही। आपने बहुत सारे वीडियो एड्स में भी देखा होगा, मूवी सिनेमा में आप जाते हो तो उसमें भी दिखाता है कि किस तरह से टार जमा हो जाता है हमारे लंग्स में बिकॉज ऑफ द टॉक्सिन्स। ठीक है, तो ये टॉक्सिन हमारे ना ही सिर्फ लंग्स को खराब कर रहा है, बल्कि ये स्प्रेड होकर हमारे बाकी ऑर्गन्स को और बाकी ओवरऑल हेल्थ को भी इम्पैक्ट कर सकता है। तो ये एक नेगेटिव इफेक्ट आपको मिलता है स्मोकिंग से। इसके अलावा इट कैन एलिवेट योर ब्लड प्रेशर इन अ नेगेटिव वे, ब्लड प्रेशर के इश्यूज आपको हो सकते हैं बिकॉज आपके आर्टरीज को ब्लॉक करता है ये टॉक्सिन, जब जा रहे हैं तो ऑब्वियसली आर्टरीज में भी जाएंगे आपके जहाँ पे ब्लड सप्लाई होता है, तो ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, और जब ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है तो हार्ट पे ज्यादा लोड आता है, लॉन्ग टर्म इफेक्ट में हार्ट डिजीजेस भी आपको हो सकती है, स्ट्रोक के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं इफ योर आर्टरीज आर नॉट वेरी स्मूथ एंड फ्लो उसका प्रॉपर नहीं है अगर, तो आपको हार्ट इश्यूज और स्ट्रोक भी हो सकता है, ये भी एक नेगेटिव इफेक्ट है। इसके अलावा येस, इट कैन रिड्यूस योर टेस्टोस्टेरोन लेवल विच इज अ प्राइमरी मेल हार्मोन फॉर सेक्सुअल हेल्थ एंड फॉर योर मसल बिल्डिंग हेल्थ। तो अगर आपका टेस्टोस्टेरोन ही बढ़ नहीं रहा है, कम हो रहा है इनफैक्ट, तो आपकी मसल बिल्डिंग कैसे होगी, बॉडी बिल्डिंग कैसे होगी, रिक्वायर टेस्टोस्टेरोन फॉर बिल्डिंग मसल राइट। तो वही अगर आपका डिप हो रहा है तो यू फॉरगेट अबाउट बॉडी बिल्डिंग और मसल बिल्डिंग, बहुत मुश्किल है, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। ठीक है, तो इतने सारे नेगेटिव और इसके अलावा और भी है, बट आई एम जस्ट गिविंग यू द बुलेट पॉइंटर्स के सबसे ज्यादा और सबसे ज्यादा हार्मफुल कौन से होते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो इतने आपको मिलते हैं, आपकी बॉडी पूरी तरह से टॉक्सिक हो रही है, बॉडी एसिडिक हो रही है, आपके स्ट्रोक के चांसेस बढ़ जाते हैं, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल। Yeah, sorry for the interruption, guys. Lactose milk से आपको मिलता है, अगर आप lactose intolerant हो तो आपको milk लेने से indigestion हो सकता है, आपको diarrhea हो सकता है। राहुल जी hello, what about gluten? इसके ऊपर topic करेंगे हम, करें सही बात है, बच्चे parents से ही सीखते हैं how to deal with stressful situation, is it healthy or not, they don't know exactly. So, बच्चों का एक ये रहता है कि दे रेयरली डू वॉट यू से, ठीक है, बट दे मोस्टली डू वॉट यू डू। आप जो बोलते हो वो कम करते हैं वो, बट आप जो करते हो उसको वो बहुत ज्यादा कॉपी करते हैं। ठीक है, तो इस चीज का ख्याल रखना है पेरेंट्स स्पेशली, कि उनके सामने एटलीस्ट मत पियो आप, इसका मतलब नहीं है कि बाहर जाके छुप छुप के पियो, पियो ही मत, लेकिन अगर आपकी हैबिट है आप उसको कम करने की कोशिश कर रहे हो, यू आर रिड्यूसिंग डे बाय डे विच इज गुड, बट मेक श्योर यू डोंट स्मोक इन फ्रंट ऑफ देम। ठीक है, सो गाइज आई थिंक वी शुड साइन ऑफ। तो कैसे छोड़ना है आपको, विटामिन सी हेल्प्स, ठीक है, जागरी हेल्प्स, रिड्यूस करके, क्विट नहीं बोल रहा हूं मैं आपको, क्विट बोलूंगा तो फिर ड्रॉबैक इफेक्ट्स होंगे आपको, विड्रॉवल सिम्टम्स होगा आपको, जिस वजह से डिफिकल्टी हो जाएगी और बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। 4 पीते हो, 3.5 पियो, 3 पियो, 2.5 पियो, 2 पियो, ऐसे कम करो। अगर आप फुल सिगरेट पीते हो 1/4 पियो, 3/4, 1/2 पियो, 1/4 पियो, ऐसा। डो नॉट बाय इन बल्क,
पूरा बॉक्स मत खरीदो, जब भी आपको क्रेविंग हो जाके एक ही खरीदो और वो एक भी पूरी मत पियो। जस्ट ट्राइंग टू सेटिस्फाई योर क्रेविंग फॉर दैट पीरियड ऑफ टाइम। फिर आपको जब एफर्ट्स करने लगेंगे, जाना पड़ेगा, खरीदना पड़ेगा, आप खुद ही आलस के मारे पहले पहले तो चले जाओगे, बाद में लगेगा हाँ चल बाद में पीता हूँ, बाद में पीता हूँ, डीले होता जाएगा। आप हर 2 घंटे में पीते हो तो हर 3 घंटे में पी रहे हो, हर 4 घंटे, जैसे आपका टाइम स्पैम बढ़ता जा रहा है, डैट मीन्स आप दिन भर में अगर 10 पी रहे हो तो सिर्फ 7 पी पाओगे, क्योंकि टाइम स्पैम आपका बढ़ता जा रहा है, राइट। हर 2 घंटे में पीते थे, अब हर 3 घंटे में पीते थे, तो हर 2 घंटे में आप पीते थे तो 24 घंटे में 12 पी रहे हो, अब हर 3 घंटे में पी रहे हो तो 24 घंटे में सिर्फ 8 पी रहे हो। अगर आप मैथमेटिकली भी देखोगे तो ये भी आपको बेनिफिट देगा। ऑब्वियसली पूरा 24 घंटा कोई जागता नहीं है, बट दैट वॉज जस्ट एन एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो विटामिन सी जागरी इज़ वेरी गुड, डीप ब्रीदिंग इज़ वेरी गुड, ठीक है, बनाना इज़ वेरी गुड, डू नॉट बाय इन बल्क एंड डू नॉट हैव फुल, मतलब एक साथ क्विट मत कर लो, पूरी मत पियो, थोड़ी सी बचा दो और फिर फेंक दो, फिर आधी बचा दो फिर फेंक दो, फिर 4 पीते थे तो 3 पियो, ऐसे आप धीरे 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 कम करो, बॉडी को एडजस्ट होने दो, बॉडी को अडाप्ट होने दो उस चीज़ से, इवेंचुअली विल एंड अप क्विटिंग स्मोकिंग, ठीक है। So can you suggest any protein bar and what is it good for? Protein bars are good to fulfill your protein requirement. अगर आप travel कर रहे हो तो proteins carry करना है, protein powder carry करना कभी कभी आपके लिए उतना beneficial नहीं होता है, यानी उतना convenient नहीं होता है, तो आप protein bars अपने साथ रख सकते हो जिससे कि आपका protein requirement fulfill होगा। Protein bars में carbohydrates भी होता है by the way, तो अगर आपकी meals भी skip हो रहे हैं तो it will make you feel full. ठीक है, सो आई टेक प्रोटीन बार, मैं मैक्स प्रोटीन का प्रोटीन बार फिलहाल ले रहा हूँ, अभी यहीं पे रखा हुआ है वो मेरे सामने, तो डैट इज गुड, आई हैव ट्राइड, तो वो ले सकते हो। इसके अलावा सीडी वॉरियर का मैंने ट्राई किया हुआ, जो गोगी हेल्थ स्टोर से बेसिकली मैं सारे प्रोडक्ट्स लेता हूँ, सो यू कैन इवन ट्राई दैट। सो चलो गाइज देन साइन ऑफ करते हैं, अभी 11 बजे कोच आरुषि जी की क्लास है, 11:30 बजे कोच मुकेश, 12 बजे वनीता, 12:30 बजे केजल, 1 बजे सुपर्णा। सो सुबह 7 से लेकर रात के 10 तक बहुत सारी क्लासेस होती है गोकी प्ले में, सो स्पेंड सम मोर टाइम एंड लर्न अ लॉट अबाउट हेल्थ एंड फिटनेस। मैं आपसे मिलूंगा शाम में 6 बजे विद अनदर क्लास, सो प्लीज कीप योरसेल्फ फ्री एट 6 PM एंड डू जॉइन मी फॉर दैट क्लास। एंड मैं हाँ एक और इम्पोर्टेंट चीज, जैसे मैक्स प्रोटीन गोकी स्टोर से लिया हुआ, गोकी स्टोर हमको बहुत डिस्काउंट देता है, तो आई हैव लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स अभी मेरे सामने, मसल नेक्टर का वे प्रोटीन है, वन लाइफ का वे प्रोटीन है, सुपर वे का है, तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स आई यूज फ्रॉम गोकी प्ले, यू कैन ऑल्सो यूज, यू मस्ट यूज इन फैक्ट, ठीक है। करण हरिहरन हेलो। सो गाइज अभी जैसे ही क्लास खत्म होगी आपको ऑप्शन आएगा क्लास को रेट करने का और रिटर्न फीडबैक देने का, तो सिर्फ रेटिंग देके सबमिट मत करो, रेटिंग देके टाइप करो कि व्हाट डिड यू लाइक अबाउट द क्लास, ठीक है। तो साइन ऑफ करता हूँ फिलहाल के लिए, सी यू इन द इवनिंग, टिल देन हैव अ ग्रेट एनर्जेटिक आफ्टरनून एंड बी द फोर्स।